मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, मित्रों, भाइयों और बहनों, मैं संदीप शर्मा शिक्षा टाइपिंग कॉलेज ब्रास मार्केट रेवाड़ी से बात कर रहा हूँ। मैं आप लोगों के साथ एक विचार साझा करना चाहता हूँ कि जैसा कि आप जानते हैं, दिल्ली हेड कांस्टेबल, बीएसएफ, सीआईएसएफ, सीआरपीएफ और अभी सुनने में आया चंडीगढ़ हेड कांस्टेबल में भी वैकेंसी निकली है। तो सबसे पहले बात करते हैं टाइपिंग के रिगार्डिंग दिल्ली हेड कांस्टेबल के लिए। इसमें जो टाइपिंग मांग रखी है, सभी जो अपना फॉर्मेट देखते हैं कि 30 की स्पीड मांग रखी है। सभी बच्चे आके पूछते हैं, सर इसमें 30 की स्पीड मांग रखी है, हो जाएगी? कोई बात नहीं, कोई बड़ी बात नहीं। हाँ, हो जाती है भाई, कोई बड़ा इशू नहीं है। लेकिन इसमें आपने एक चीज़ नोट करनी है कि मार्क्स की टाइपिंग मांग रखी है। इसमें टाइपिंग के नंबर हैं, 25 नंबर की टाइपिंग आएगी। तो 25 नंबर आपको कैसे मिलते हैं, उस चीज़ के लिए मैं आज ये वीडियो बनाई है। तो 25 नंबर आपको तब मिलेंगे जब आपकी स्पीड 50 की होगी 100% एक्यूरेसी के साथ। 30 पे आप क्वालिफाई हो जाओगे, लेकिन आपको मार्क्स मिलेंगे ओनली 12। 30 की स्पीड पे आपको 12 नंबर ही मिलेंगे। 31 से 35 के बीच में अगर स्पीड होती है आपकी तो नंबर मिलेंगे 15। 36 से 40 के बीच में स्पीड होती है, नंबर मिलेंगे 18। 41 से 45 के बीच में स्पीड आती है तो नंबर मिलेंगे 21। और 46 से 50 के स्पीड में 100% एक्यूरेसी के साथ आपकी स्पीड आती है तो आपको तब 25 नंबर मिलते हैं। इसमें और एक अलग से बात बता रखी है कि अगर आपकी स्पीड आ जाती है, मान लेते हैं 35 आ गई और मिस्टेक आपकी आ गई 6, तो आपकी स्पीड 29 ही रह जाएगी। 35 में से आपकी 6 मिस्टेक कम हो गए तो आपकी स्पीड, मतलब एक मिस्टेक हो जाती है तो आपकी एक स्पीड डिक्रीज़ हो जाएगी। तो इसके लिए आप जैसे यहाँ से शिक्षा टाइपिंग से जितने भी मेरे स्टूडेंट हैं, छात्र हैं, छात्राएं हैं, जो भी पढ़ के गए हैं, वो अपने रिलेटिव को, अपने नोन हैं, जितने भी तैयारी कर रहे हैं दिल्ली हेड कांस्टेबल के लिए, मोस्टली बच्चे तैयारी कर रहे हैं, तो उनको टाइपिंग के रिगार्डिंग सजेशन करें, क्योंकि टाइम बहुत ही कम देंगे। जैसे एसएससी कंडक्ट करवा रही है इसको, तो जैसे एसएससी सीएचएल में टाइम आपको पता है सभी को, पहले तो साल 6 महीने साल लग जाता था, लेकिन अब रिजल्ट के बाद 15-20 दिन देते हैं। तो इसके लिए सभी को अपने जो आपके नोन हैं उनको इस रिगार्डिंग बताएं कि भाई ऐसे ऐसे अपनी तैयारी सुचारू करें। और 125 में से आपकी कट ऑफ लगनी है, 25 मार्क्स जिसके टाइपिंग में आ जाते हैं उसकी से और सिलेक्शन है। तो मैं इसी के साथ जय श्री राम आप सभी को इस चीज़ के लिए बताना था, तो सभी को आप अपने नोन को इस चीज़ के लिए बताएं। धन्यवाद।